और हमारे उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा गन्ने की खेती होती है, लेकिन उसके बावजूद भाई चीनी के रेट क्या हो रहे हैं? 65 रुपए किलो चीनी। अभी कुछ टाइम पहले चीनी 45 रुपए किलो थी और भाई 20 रुपए बढ़ा दिए एक झटके में, वो भी उत्तर प्रदेश में जहाँ सबसे ज्यादा गन्ना की खेती हो रही है, सबसे ज्यादा चीनी बन रही है भाई, उसके बावजूद चीनी 65 रुपए किलो है। नहीं मोदी जी इसका जवाब दो यार, क्या चल रहा है? चीनी इतनी महंगी क्यों कर दी भाई? नहीं लोग देश के चाय पीनी छोड़ दे, मैं मिठाई खानी छोड़ दे, मैं जलेबी खानी छोड़ दे मैं। नहीं मोदी जी ये चाह रहे हैं कि हर कोई भाई डायबिटीज से फ्री हो जाए, किसी को शुगर ना हो, इसलिए रेट बढ़ाए। तुम यार गलत मत समझे करो, मोदी जी को सपोर्ट करो और घर घर मोदी और हर हर मोदी।